अभी 25 तारीख को ही प्रोटेस्ट खत्म हुआ था और एक और प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया जंतर मंतर पे। और इस बार जो है ना अमित शाह के इस्तीफे की मांग हो रही है। लास्ट टाइम क्या था कि भाई मैं वहाँ पे लोगों की हेल्प कर पा रहा था, आप लोगों की बदौलत। आप लोग सामान भेज रहे थे, है ना, चीज़ें भेज रहे थे, वहाँ पे जाके रिसीव कर ले रहा था। बट क्या इस बार वो चीज़ें होंगी? और देखो जो इस्तीफा इसलिए मांगा जा रहा है क्योंकि अमित शाह ना छात्रों को परेशान कर रहे हैं। अभी मोदी जी को देखो विक्टिम कार्ड खेल रहे थे भाई कि मेरी माँ को गाली दिया और तुमने अपनी पार्टी में महिलाओं के रेपिस्ट भरे हुए हैं, तुम्हें शर्म नहीं आती है? खैर छोड़ो, कमेंट में आके बताओ जाना चाहिए, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ संडे को जाऊँ।